पहले पार्ट में हमने सिखाया था मिक्सचर कैसे लगता है। इस बाथरूम में हम बताएंगे मिक्सचर कैसे फिट करेंगे और प्लस उसमें इंग्लिश सीट के पॉइंट भी बनाएंगे और गीजर पॉइंट के भी पॉइंट बनाएंगे और प्लस शावर के भी। और वीडियो अच्छी लगी लाइक और शेयर करें। और लास्ट में हमने ऐसी चीज़ बताई है, जो टिप बताई है, जो आप पैसे बचा सकते हो। जब तक आप उसके अंदर पूरी वीडियो नहीं देखोगे पता नहीं चलेगा क्या मिस करा उसमें। वीडियो अच्छी लगी लाइक और शेयर करें और ऐसे बढ़िया 5 इंच का एक और काटेंगे। जो हो वो साइड लगेंगे, ठीक है। 2 पाइप चाहिए इसके, तो आपसे बनाना पड़ेगा। बाजार से आता है उससे बेनिफिट बहुत बढ़िया है।
चाहिए हमेशा। मुझे अगली बार हम पूरा दिखाएंगे आपको कैसे बनाते हैं।
अभी गीजर का जोड़ा था सेंटर का, अब वो भी आधा अधूरा पड़ा था। अभी हम इसका जोड़ेंगे।
दोबारा सीट लगाएंगे, जिसमें यहाँ ये सीट के पॉइंट बनने हैं, जो बन के सीट होते हैं उसके पॉइंट बनने हैं। और एक चैनल हमारा भी है, उसमें ब्लॉक बनाते हैं, प्लम्बर ब्लॉक, सेटिंग ब्लॉक, हाउस ब्लॉक, सब ब्लॉक बनाते हैं, वो देख सकते हो आप। साइज लेंगे 4.5 और काटेंगे इनको, 4.5 में 4 कर देंगे। ये हो गया। अब बनाएंगे फ्लैश की, कोने डालेंगे इसको। इसमें भी येलो लगाएंगे, सॉरी हाँ एल्बो नहीं लगेगी। अब आगे हम टील भी लगाएंगे, गीजर के पॉइंट पर पाइप भी जाएगा। सिलेंडर लेंगे, ये देख सकते हो आप, यहाँ हमने टी लगा दिया, टी लग गई। अब यहाँ थोड़ा सा आगे जाके एल्बो लगाएंगे।